आज के परिवेश में बढ़ती हुई सबसे बड़ी समस्या है खर्राटे। हर कोई व्यक्ति खर्राटों से परेशान है कि उसकी खर्राटे की क्या चिकित्सा हो। तो मैं आपको कुछ घर की बातें बताता हूँ। तो देखिएगा एक वैद्य का घर का सफर कैसा रहता है उसके बारे में बात करता हूँ। अगर जिस भी व्यक्ति हमारे जो भी ऐसे व्यक्ति हैं जो कि खर्राटों से परेशान है, उनको करना कुछ नहीं है। रात को जब वो सोते हैं उस सोने से पहले आधे घंटे पहले उनको गाय का जो घी है उसको एक ड्रॉपर में लेना है और उसको हल्का सा गुनगुना करना है। और गुनगुना करने के बाद उसको दो दो बूंद अपनी दोनों नोस्ट्रिल्स में डालने हैं, दोनों नाक के जो छिद्र है उसके अंदर डालना है। और यही प्रक्रिया सुबह उठने के बाद नियार मुंह आपको खाली पेट यानी कि सुबह में करनी है। आप देखिएगा आपके 15 से 10 दिन के अंदर अंदर ही जो खर्राटे की दिक्कत है वो बंद हो जाएगी। अगर किसी को उसके बाद भी सीवियरिटी में है, थोड़े कम हुए हैं पर पूर्णतः बंद नहीं हुए हैं, तो उनको इसके साथ में प्राणायाम करने की आवश्यकता है। आपकी खर्राटे की समस्या दूर हो जाएगी।